नमस्कार, आप देख रहे हैं द न्यूज वन। चले नजर डालते हैं इस खबर पर। 14 अप्रैल के बाद लॉकडाउन खत्म होने की परिस्थितियों को लेकर भारतीय रेलवे ने इन दिनों कई तरह के विचार किए हैं। भारतीय रेलवे सोशल डिस्टेंसिंग के साथ ही यात्रियों को कोरोना वायरस के प्रति लगातार जागरूक बनाए रखने के लिए कई तरह के प्रस्तावों पर भी काम कर रहा है। इसमें यात्रियों की सेहत की जांच से लेकर यात्रियों को फेस मास्क लगाकर ही यात्रा करने की सलाह देने जैसे प्रस्ताव शामिल है। साथ ही इसमें यह भी शामिल होगा कि जो लोग पूरी तरह से स्वस्थ रहें, उन्हें ही फिलहाल यात्रा करने की अनुमति दी जाए। फिलहाल रेल यात्रा शुरू होने को लेकर अभी तक कोई फैसला नहीं किया गया है, लेकिन रेलवे के अधिकारियों का मानना है कि सरकार से हरी झंडी मिलने के तुरंत बाद रेल सेवाएं एक साथ शुरू न होकर अलग अलग फेज में शुरू की जा सकती हैं। साथ ही हम आपको बता दें कि अलग अलग चरणों में ट्रेन चलाने की योजना रेलवे जोन की ओर से बोर्ड को दी जाएगी। इसका मतलब यह होगा कि रेलवे ऐसे ट्रेनों और रूट की पहचान कर रही है जिसे बोर्ड की मंजूरी के बाद शुरू किया जा सकता है। रेलवे ने इस बात पर भी विचार किया है कि क्या पैसेंजर्स को थर्मल स्क्रीनिंग के बाद ही ट्रेन में चढ़ने दिया जाएगा। एक रेलवे अधिकारी के मुताबिक सेवाएं शुरू होने के बाद यात्रियों को स्वास्थ्य मंत्रालय की एडवाइजरी के मुताबिक मास्क पहनने को कहा जा रहा है। साथ ही रेलवे मरीजों के स्वास्थ्य और अच्छी सेहत के लिए आरोग्य ऐप का इस्तेमाल करके केवल स्वस्थ पैसेंजर को ही ट्रेन में सवार होने देने की इजाजत देने पर भी विचार। साथ ही रेलवे मरीजों के स्वास्थ्य और अच्छी सेहत के लिए आरोग्य ऐप का इस्तेमाल करके केवल स्वस्थ पैसेंजर को ही ट्रेन में सवार होने की इजाजत देने पर विचार चल रहा है। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए द न्यूज वन।